दोस्तो अगर आप भी प्लेयर स्टोर की आईडी बनाएं और आप अपने प्लेयर स्टोर एकाउंट का पास्वर भूल चुके हैं तो आप किस तरीके से अपने प्लेयर स्टोर एकाउंट का पास्वर पता करेंगे आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी का प्रोसेस बताऊ तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कॉमेंट जरूर कीजिएगा और आपने अभी तक आरे ट्रिक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब कर दिजिएगा तो दोस्तो मैं आपको दो ट्रिक बताऊंगा और दोनों ही आपको 100% वर्क करेगा तो सबसे प करना है तो अब दोस्तो यहां पर हमें सेटिंग पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तो अब यहां पर हमें काफी सारा आफशन आएगा यहां पर हमें पासवर्ड वाले सेक्शन पर क्लिक करना है और जैसे हम पासवर्ड पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तो अब हमार सामने यहाँ पर काफी सारा option आएगा तो यहाँ पर सबसे नीचे scroll down करके हमें आना है यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों मैं यहाँ पर scroll down करके नीचे आ चुका हूँ और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा account.google.com देख सकते हैं तो अभी यहाँ पर हमें किलिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं और नहीं आता है तो फिर आप यहाँ से बैक आने के बाद दोस्तों अब आपको फिर से play store को open करना है and play store open करने के बाद दोस्तो अब यहाँ पर हमें right hand side में यहाँ पर हमें profile icon पर click करना है and उसके बाद दोस्तो अब यहाँ पर हमें manage your google account इस पर हमें click करना है उसके बाद दोस्तो यहाँ पर हमारा gmail id सो करेगा देख सकते हैं यहाँ पर मेरा Gmail ID तो दोस्तो Play Store का password भूल चुके हैं और उस password को हमें पता करना है तो इसके लिए यहाँ पर हमें personal info पर किलिक करना है उसके बाद दोस्तो अब यहाँ पर हमें scroll down करते हुए नीचे आना है और इस पर किलिक करने के बाद दोस्तो अब यहाँ पर कुछ सकेंड के लिए processing लेगा देख सकते हैं और processing लेने के बाद दोस्तो अब यहाँ पर फिर से आपका Gmail ID सो करेगा तो दोस्तो यहाँ पर किलिक करके आप confirm हो जाएं कि आप कौन सा Gmail ID से Play Store की ID बनाएं तो मेरा Gmail ID यही है और इसी ID से मैं अपना Play Store की ID बनाया हूँ और मैं उसका password भूल चुका हूँ तो Play Store password पता करना है तो दोस्तो यहाँ पर हमें forget password पर किलिक करना है और जैसे ही हम इस पर किलिक करेंगे उसके बाद दोस्तो यहाँ पर हमें new password को डाल देना है यहाँ पर confirm new password तो जो आप new password बनाना चाहते हैं Play Store account का वो new password यहाँ पर डाल देंगे यहाँ पर आप confirm new password डालेंगे जो password यहाँ पर डालेंगे उसी password को यहाँ पर same to same fill करना है तो फटा फट फर से दोस्तो यहाँ पर मैं दोनों box में अपना password को fill कर देता हूँ तो दोस्तो दोनों box में मैं यहापर same to same new password को डाल दिया ćँ तो इस तरीके से आप new password डाल दिजाए ऐद उसके बाद दोस्तो अब यहापर हमें change password पर click करना है तो यहापर दोस्तो मैं change password पर click करता हूँ और उसके बाद दोस्तो यहाँ पर देख सकते हैं your password change successfully आ चुका है यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तो password change successfully हो चुका है तो अब यहाँ पर हमें get a start पर click करना है तो दोस्तो इस तरीके से हम play store account का password भूल चुके हैं तो पता कर सकते हैं I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगे ह तो लाइक कॉमेंट जरूर कीजिए और आपने अभी तक आरे ट्रिक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दिजिए तो चलिए फ्रेंस फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए ट्रिक के साथ जब तक के लिए पाए